हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर दुर्गेश पाठक। दोस्तों, इस बार थोड़ा सा मैं वीडियो बनाने में लेट हो गया। जैसा कि आप जानते हैं 14 अप्रैल को मैं एक सेमिनार ऑर्गेनाइज कर रहा हूं, तो थोड़ा सा उसमें बिजी हूं, इसलिए मैं थोड़ा सा आपको लेट वीडियो दे रहा हूं। फ्री होने के बाद आपको रेगुलर वीडियोस मैं देता रहूँगा। दोस्तों, आज का जो वीडियो है हमारा, मुझे एक रिक्वेस्ट आई हुई है ब्रोंकाइटिस के ऊपर, तो आज मैं जो आपको वीडियो दे रहा हूँ वो दे रहा हूँ ब्रोंकाइटिस के ऊपर। व्हाट इज ब्रोंकाइटिस? जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, ह्यूमन का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, उसमें एक अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है, एक लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर हमारी नोज, लैरिंग्स, मेनली ये दो चीजें आती हैं। लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर ट्रेकिया, ब्रोंकाई एंड एल्वुलाई आते हैं। तो बेसिकली आज जो हम जिस चीज की बात कर रहे हैं, दैट इज ब्रोंकाई, विच इज ए पार्ट ऑफ लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। ब्रोंकाइटिस, इन ब्रोंकाई का इन्फ्लामेशन होता है। ब्रोंकाई क्या होते हैं? ब्रोंकाई हमारे लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के एयरवेज हैं, जिनसे एयर पास आउट होती है जब हम इनहेल करते हैं या जब हम एक्सहेल करते हैं। तो पहले मैं आपको ब्रोंकाई कहाँ होते हैं उसकी एक डायग्राम दिखाऊंगा, फिर हम आगे चलेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये ह्यूमन लंग है, जिसमें ये ट्रेकिया का पोर्शन है, और ये जो है ये सबसे बड़े ब्रोंकाई हैं, जिनको हम राइट एंड लेफ्ट प्रिंसिपल ब्रोंकाई कहते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं ये बहुत सारे डिवीज़न हुए हैं, और ये जो छोटे छोटे डिवीज़न देख रहे हैं ये ब्रोंकियोल्स हैं। तो ब्रोंकाइटिस हम तब कहते हैं जब हमारे ब्रोंकाई का इन्फ्लामेशन होता है, मतलब ब्रोंकाई मतलब राइट एंड लेफ्ट प्रिंसिपल ब्रोंकाई एंड सम सब डिवीज़न ब्रोंकाई। इसके बाद जो और छोटे ब्रोंकाई होते हैं वो ब्रोंकियोल कहलाते हैं, बेसिकली ब्रोंकाई नहीं कहलाते। तो आप इतना समझिए कि ब्रोंकाइटिस इज द इन्फ्लामेशन ऑफ एयरवेज। हमारी जो सांस की नलियां हैं उनका इन्फ्लामेशन कहलाता है ब्रोंकाइटिस। दोस्तों, ये जो ब्रोंकाइटिस होता है वो दो प्रकार का होता है। एक होता है एक्यूट ब्रोंकाइटिस और एक होता है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। जब हम बात करते हैं एक्यूट ब्रोंकाइटिस की, तो ये ज़्यादातर इन्फेक्टिव टाइप का होता है। इन्फेक्टिव मतलब यहाँ पर हमारी ब्रोंकाई का जो इन्फ्लामेशन होता है वो बैक्टीरिया, वायरस और कुछ केसेस में फंजाई की वजह से होता है। ज़्यादातर बैक्टीरिया और वायरस इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसमें क्या होता है, आप देखते हैं जब भी हमारे वेदर चेंज होते हैं तो हमको सर्दी खांसी होने लगती है। उसका एक पार्ट होता है एक्यूट ब्रोंकाइटिस, जिसमें मरीज को खांसी आती है, स्पुटम आता है, और ये स्पुटम थिक येलो कलर का होता है जब उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है। अगर ये प्योर वायरल इन्फेक्शन है तो यहाँ पर स्पुटम वाइट और सेमी सॉलिड होगा, बहुत ज़्यादा थिक नहीं होगा। ये एक वीक चलती है और एक वीक के बाद स्पॉन्टेनियसली रिकवर हो जाती है या फिर दवाइयों से रिकवर हो जाती है, जिसको हम एक्यूट ब्रोंकाइटिस कहते हैं। इसके बाद अगर हम क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की बात करें तो दोस्तों, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस सीओपीडी का एक कारण है। अब सीओपीडी क्या है? सीओपीडी एक ऐसी बीमारी है जिसमें मरीज को एक लंबे टाइम तक सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। ऐसे मरीज को हमेशा उनके ब्लड में ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन कम होता है और CO2 की कंसंट्रेशन बढ़ जाती है। ऐसे मरीजों को हम सीओपीडी कहते हैं, और इस सीओपीडी का एक कारण क्रोनिक ब्रोंकाइटिस होता है। ऐसा मरीज जो कि क्रोनिक ब्रोंकाइटिस से सफर कर रहा होता है, उसको हर साल कम से कम 3 महीने ऐसी खांसी होती है जिसमें उसको बहुत सारा स्पुटम निकलता है। अगर ये पेशेंट स्मोक करता है, अगर ये पेशेंट किसी ऐसे प्रोफेशन में है जहां ये इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन से एक्सपोज रहता है, तो इस प्रकार के पेशेंट को हम क्लिनिक पर
क्रोनिक ब्रोंकाइटिस का मरीज बोलते हैं या क्रोनिक ब्रोंकाइटिस डायग्नोज करते हैं। जैसा मैंने ऑलरेडी बताया, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस का कारण क्रोनिक स्मोकिंग, इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन होता है। खास करके ये उन लोगों को होता है जिनको हेरिडेटरी टेंडेंसी होती है और एक तरह की ससेप्टिबिलिटी होती है स्मोक के लिए। हर व्यक्ति जो स्मोक से एक्सपोज्ड है उसको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस डेवलप नहीं होती। ऐसे लोग जो स्मोक कर रहे हैं या ऐसे लोग जो इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन से एक्सपोज्ड हैं, साथ में उनमें हेरिडेटरी टेंडेंसी है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस डेवलप होने के लिए, जब ये दोनों फैक्टर मिल जाते हैं इंटरनल और एक्सटर्नल, तो मरीज को क्रोनिक ब्रोंकाइटिस डेवलप हो जाती है, जिसको हम सीओपीडी कहते हैं। जैसा मैंने बताया, इसमें मरीज को सांस लेने में तकलीफ होती है और काफ़ी मात्रा में स्पुटम बाहर आता है। बेसिकली होता क्या है, जब स्मोक हमारे ब्रोंकाई में जाती है तो वहाँ पर इन्फ्लामेशन होता है, मतलब हमारी WBC पहुँचती है और वो क्या करते, उन दोनों में लड़ाई होती है। स्मोक यहाँ पर एक इंजीरियस फैक्टर का काम करती है और WBC उसके साथ लड़ते हैं। जब दोनों में लड़ाई होती है तो WBC से बहुत सारे ऐसे एंजाइम्स निकलते हैं जो हमारे ब्रोंकाई के सीलियास को भी तोड़ देते हैं, म्यूकोजा को भी तोड़ देते हैं और वहाँ पर लार्ज कलेक्शन ऑफ सिक्रीशन इकट्ठा कर देते हैं, जिससे हमको आगे जाके प्रॉब्लम खड़ी होती है। अगर आप डायग्राम देखें तो ये देख सकते हैं, ये हमारा एक ब्रोंकाई है और इसमें जब इन्फ्लामेशन होता है तो इस तरीके से स्पुटम भर जाता है, जिसको हम म्यूकस यहाँ पर कह रहे हैं। ठीक है, ये आप देख रहे हैं म्यूकोजा भी थिक हो गई है और स्पुटम भी भर गया है। जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है, चूंकि म्यूकोजा थिक हो गई और स्पुटम भर गया तो अब ये ब्रोंकाई नैरो हो गया। नैरो हो गया तो पेशेंट को सांस लेने में प्रॉब्लम होने वाली है, सांस छोड़ने में प्रॉब्लम होने वाली है। और ऐसा चूंकि लंबे टाइम तक चलेगा तो मरीज को धीरे धीरे खून में ऑक्सीजन और CO2 के कंसंट्रेशन में भी ऑल्ट्रेशन आने लग जाएगा, जिसको हम क्रोनिक ब्रोंकाइटिस या COPD कहते हैं। अब इसका इलाज क्या है? तो जैसा मैंने आपको बताया, एक तो एक्यूट ब्रोंकाइटिस तो सेल्फ लिमिटिंग है, सिर्फ आपको सिम्टोमेटिक ड्रग देना है पेशेंट को। पेशेंट को जब बुखार होता है तब उसको लाइट फूड खाने के लिए कहिए और उसको गर्म फूड खाने के लिए कहिए। स्पुटम जैसे जैसे निकलता जाएगा, एक आधा वीक के अंदर एक्यूट ब्रोंकाइटिस ठीक हो जाती है। जब हम क्रोनिक ब्रोंकाइटिस के पेशेंट होते हैं तो हमको ये ध्यान रखना चाहिए कि जो कॉज है सबसे पहले वो रिमूव करना है। मतलब अगर हम सिगरेट स्मोकर हैं तो वो बंद करना पड़ेगा, अगर हम इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन से एक्सपोज हो रहे हैं तो हमको उसको हटाना पड़ेगा। इसके अलावा एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन में म्यूकोलाइटिक ड्रग्स वगैरह देके, एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स देकर या ब्रोंकोडायलेटर देकर मरीज को सिम्टोमेटिक रिलीफ दिया जाता है। होम्योपैथी में क्रोनिक ब्रोंकाइटिस का बहुत अच्छा इलाज है। अगर पेशेंट स्मोक छोड़ देता है और इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन से अपना एक्सपोजर हटा लेता है और फिर वो अगर होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेता है तो पेशेंट को काफ़ी रिलीफ आता है इन कंपैरिजन टू एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन। हमारे यहाँ कई दवाइयाँ हैं जो COPD में दी जाती हैं, जैसे सेनेगा पेशेंट को तब दिया जाता है जब उसको काफ़ी मात्रा में स्पुटम का फॉर्मेशन हो रहा है और पेशेंट की सांस फूल रही है। ब्लाटा ओरिएंटलिस हमारे यहाँ का एक ब्रोंकोडायलेटर माना जाता है। जब पेशेंट को अस्थमेटिक अटैक हो या पेशेंट को क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की वजह से सांस लेने में प्रॉब्लम हो तो हम ब्लाटा ओरिएंटलिस का इस्तेमाल कर सकते हैं। एस्पिडोस्पर्मा ये भी एक होम्योपैथिक मेडिसिन है जो लंग का टॉनिक मानी जाती है। जब हमको स्पुटम के साथ साथ सांस लेने में प्रॉब्लम होती है तो हम एस्पिडोस्पर्मा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इपीकॉक भी एक ऐसी मेडिसिन है जो जब हमारे ब्रोंकाई फुल ऑफ म्यूकस हो जाते हैं, नैरो हो जाते हैं और पेशेंट को खांसी के साथ साथ एक मिचलाहट का सेंसेशन होता है, तब हम इपीकॉक का इस्तेमाल करते हैं। जब पेशेंट बहुत ज़्यादा परेशान क्रोनिक ब्रोंकाइटिस से हो जाता है तो उसमें एक इनसिक्योरिटी टाइप की डेवलप हो जाती है और उसको ऐसा लगता है कि शायद मैं इस बीमारी से कभी निजात नहीं पा पाऊंगा और उसको एक
फियर ऑफ डेथ डेवलप हो जाता है, एक बेचैनी डेवलप हो जाती है, ऐसे केसेस में हम आर्सेनिक एल्बम का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर हम कुछ पैथोलॉजिकल ड्रग भी देना चाह रहे हैं साथ में आर्सेनिक के साथ साथ, तो हम अकेला आर्सेनिक एल्बम ना देके काली आर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि सीओपीडी के केसेस में बहुत अच्छा काम करता है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको होम्योपैथी की कुछ ड्रग्स बताई जो सीओपीडी में और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में हेल्पफुल हो सकती है, बाकी पेशेंट का जो कैरेक्टर होता है, पिक्चर होती है, उसके आधार पर होम्योपैथी में सिलेक्शन होता है, जो कि उसी टाइम मरीज को देखकर होम्योपैथिक फिजिशियन डिसाइड करता है। आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे इस वीडियो को देखें, शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे रिक्वेस्ट करें नई से नई वीडियो बनाने के लिए। थैंक यू, गुड बाय।